Thank you.
आविर्भाव तिथि पर कुछ प्रकाश करें, जो उनकी कुछ कथाएं हमें समझ
months, I think, when I... And Jesus says, "You know, we will not live, we will have some two glasses, and we will not have one." শ্রী চৈতন্য নিত্যানন্দ
মাধ্যমিক কাটি ভক্তবৃন্দ শিরে ধরি সবার চরণ সারূপ রূপ সনাতন রঘুনাথের শ্রীচরণ দুই কর মস্তক ভূষণ বাড়িয়ানের নিমন্ত্রণ শ্রী শ্রীধারী গৌরী মঠে মোর আগমন বন্দী গিরিধারী মঠের সেবকগণ ছিল ভক্তিশ্রম সিদ্ধান্ত গোস্বামী মহারাজের আশীর্বাদ কিছু বন্দী পারে আজ্ঞা করিলেন এ অধমেরে কৃপা করুন বৈষ্ণব সরকার বেদশাস্ত্রে সম্বন্ধ অভিধেয় প্রয়োজন কৃষ্ণ প্রাপ্তি সম্বন্ধ ভক্তি প্রাপ্তির সাধন অভিধেয় না ভক্তি প্রেম প্রয়োজন অভিধেয় নাম ভক্তি প্রেম প্রয়োজন পরম পুরুষার্থ সেই প্রেমের সাধন বেদ আমাদের টানিয়ে দিচ্ছেন কার সঙ্গে সম্বন্ধ করতে হবে কারণ একটু আগে আমরা গ্রহণ করলাম পরমার্থ শিরোমণি প্রেম প্রয়োজন জীবের সেইটি প্রকৃত সম্পদ জীবের সেই প্রেম সম্পদ লাভ করাই পরম প্রয়োজন জীব সেই প্রয়োজন বিষয় ভুলে গিয়ে মায়ার কবলে কবলিত হয়ে তারা বিভিন্ন কামনার বশবর্তী হয়ে অনিত্য নৈমিত্তিক বস্তুর প্রতি দাবিত হয়ে 84 লক্ষ যদি ভ্রমণ করছে সেই পরম প্রয়োজন তত্ত্ব জানাবার জন্য ভগবান শ্রীকৃষ্ণ আমাদের এই ভারতবর্ষে যুগে যুগে অবতরণ করেন এবং যুগে যুগে অবতরণ করে তিনি সাধুগণকে পরিত্রাণ করে এবং সাধুগণের বিরোধী জনকে অসুর মুক্তি বিরোধী জনকে বিনাশ করে ধর্মকে স্থাপন করে পুনরায় তিনি চলে যান সধামে কিন্তু তিনি এই জগতে লীলা করে চলে যাওয়ার পরও ভারতবাসীর প্রতি তার একটা আসক্তি থেকে যায় কেননা ভারতবাসীগণ তাকে যে শ্রদ্ধা ভক্তি নিবেদন করে তা সেই শ্রদ্ধা ভক্তিকে তিনি প্রীত হয়ে ভারতবর্ষে অবতরণ করেন যখন তিনি অবতরণ করতে পারেন না তখন তার নিজজনকে সেই গোলক থেকে ভুলোকে অবতরণ করা এমনি এক মহাপুরুষ মদীয় গুরুপাদ পদ্ম নিত্রীনাথ রবিষ্ট বিষ্ণুপাদ শ্রী শ্রীমৎ ভক্তিশ্রী শ্রীকান্তি গোস্বামী মহারাজের আজ শুভ আবির্ভাব শাস্ত্র বলছেন ঈশ্বরের জন্মতিথি যে এমন পবিত্র সেই মতো বৈষ্ণবের তিথিও চরিত্র পার্বতী দেবী মহারাজ শিবজিকে জিজ্ঞাসা করেছিলেন যে জগতে কার আরাধনা শ্রেষ্ঠ তার উত্তরে শিবজি বলেছিলেন আরাধনা সর্বেশাং বিষ্ণু আরাধনা করা তাতে একটুখানি মনঃপূর্ণ হয়ে পার্বতী দেবী
ব্যক্তি ভগবত পার্শ্বর মধ্যে গণ্য। শাস্ত্র বলছে মহাপ্রভু রামানন্দ রায়কে প্রশ্ন করেছিলেন, কীর্তি মমার মধ্যে জীবের কোন বড় কীর্তি? তার উত্তরে রামানন্দ রায় প্রভু বলেছিলেন, কৃষ্ণ ভক্ত বলিয়া জামার। সেই জন্য কৃষ্ণ ভক্তের সঙ্গ করাটাই মনুষ্য জীবনের সার্থকতা। অপ্ন বলন তাত্রিশ দর্শন, ধন বলন তাত্রিশ আত্মসঙ্গ, জিহ্বা বলন তাত্রিশ কীর্তন, সুদূর রকম মনুষ্য। সেই জন্য মহাপ্রভু যখন গয়ায় গিয়েছিলেন, গমন করেছিলেন, তার মুখ্য উদ্দেশ্য ছিল গুরুপাল কর্ম আশ্রয়, গৌর উদ্দেশ্য ছিল পিতৃদেবের শ্রাদ্ধ গুলোকে সেখানে পিণ্ড প্রদান করা। কিন্তু সেখানে যখন তার গুরুদেবকে দর্শন করলেন, তখন তিনি বললেন, প্রভু ভয়ে গয়া যাত্রা সফল আমার, যেইখানে দেখিলাম চরণ তোমার, তীর্থে পিণ্ড দিলে নিস্তরে সে পিতৃগণ, সেহজারে পিণ্ড দেয় তরে সেই গান, তোমা দেখিলেই মাত্র কোটি পিতৃগণ, সেইখানে স্বর্গ বন্ধ হয় বিমোচন, অতএব তীর্থ নয় তোমার সমান, তীর্থেরও পরম তুমি মঙ্গল প্রধান, সংসার সমুদ্র হইতে উদ্ধার হয়ে এই আমি কেউ সমর্পিলাম তোমার। কৃষ্ণপাদ ভগ্নের অমৃত রস পান, আমায় পরাও পান এই চাই না। সুতরাং মনুষ্য জীবনে পঞ্চম পুরুষার্থ কৃষ্ণ প্রেম জীবের একান্ত প্রয়োজন। সেই কৃষ্ণ প্রেম একমাত্র সন্ধান দিয়ে গেছে মহাপ্রভু আর মহাপ্রভুর পার্শ্বদ বৃন্দ। এমনি একজন মহাপ্রভু পার্শ্বদ বৃন্দ, পার্শ্বদ বৃন্দের মধ্যে একজন ভক্তিশ্রীরূপ সিদ্ধান্ত গোস্বামী মহারাজ। তিনি এই সমস্ত সম্বন্ধ অভিনয় এবং প্রয়োজন তত্ত্ব বিষয়ে তিনি জগতের জীবকে শিক্ষা প্রদান করেছিলেন। আমরা যে স্থানে বসে আছি এইখানেও সেই পূজ্যপাদ ভক্তি বেদান্ত নারায়ণ গোস্বামী মহারাজ, তিনি আপনাদের মধ্যে এই সমস্ত সেই যাতে সেই কৃষ্ণ প্রেম লাভ হয় তার জন্য সেই উপদেশ করে গেছেন। ভারতবর্ষ সেইরকমই একটি দেশ, পৃথিবীর অন্যান্য দেশ আর ভারতবর্ষ এক নয়, এখানে আধ্যাত্মিক চিন্তা প্রবল। ভারতবর্ষের আকার বাতাস নদ নদী সমস্তই ভগবত প্রাপ্তি করিয়ে দিতে পারে এবং ভগবত প্রেম তাকে প্রদান করতে সমর্থ হন। তাই ভারতবর্ষের সাধকগণ সাধনার দ্বারা তার নিত্য বস্তু সেই উপাস্য বস্তু ভগবানকেও তারা লাভ করতে সমর্থ। সেই জন্য মহাপ্রভু পার্শ্ববৃন্দ তারা এই সমস্ত উপদেশ বিশ্বের মধ্যে প্রচার করছেন যে ভগবত বিমুখ জীবন, তোমরা ভগবানকে ভুলে গিয়ে এই মায়ার জগতে পতিত হয়েছ, তোমাদের প্রকৃত পিতা হলেন জগতের পিতা কৃষ্ণ, যে নাম হলে বাপ পিতৃদ্বয়ী সে পাতকি তার জন্ম জন্মতা, এই পিতার জ্বালাতে তোমরা লভ্যীভূত হচ্ছ, সুতরাং তোমরা যদি তোমাদের পরম পিতা ভগবান শ্রীকৃষ্ণকে যদি তোমরা আরাধনা উপাসনা করো তাহলে তিনি তোমাদেরকে তাঁর সন্তান বলে জন্ম করে তোমাকে এই মায়া জগৎ থেকে আকর্ষণ করে তাঁর নিজেকে স্বরূপে সবার হয় গোলকিতে স্মৃতি
হচ্ছেন, তিনি স্থান প্রদান করেন। তাই আজ বিশ্বের সমস্ত মানুষের বিবেক উদিত হয়েছে, তারা বুঝতে পেরেছেন যে কৃষ্ণ প্রেম পঞ্চম পুরুষার্থই জীবের একমাত্র প্রয়োজন। তাই আপনাদের মতো ভাগ্যবান ভাগ্যবতীগণ, তারা আপনাদের দেশের ধর্মকে পরিত্যাগ করে, পোশাক পরিচ্ছদকে পরিত্যাগ করে, আহার বিহারকে পরিত্যাগ করে, সমস্ত আত্মীয় স্বজনকে পরিত্যাগ করে, ভারতবর্ষের মহিমা শ্রবণ করে ভারতবাসীরা যে তারা সাধনার দ্বারা ভগবানকে লাভ করে তাদের প্রকৃত সম্পদ পঞ্চম পুরুষার্থ কৃষ্ণ প্রেম তারা লাভ করতে সমর্থ হন। তাই সেই সমস্ত মহাপুরুষগণে চরণ আশ্রয় করে ধুতি পাঞ্জাবি করে গলায় তুলসীর মালা রেখে তারা কপালে তিলক করে হাতে হরিনামের মালা নিয়ে অবশ্যই তাদের কৃষ্ণ ভক্তি কৃষ্ণ প্রেম লাভ করতে সমর্থ হবেন। যা আপনারা ভাগ্যবান ভাগবতী আশীর্বাদ করবেন, যেন আমিও আপনাদের আশীর্বাদে আমি শেষ বিশ্বাস ত্যাগ করা তোমার পর্যন্ত সেই ভগবানের নাম শ্রবণ কীর্তন করতে করতে আমি শেষ বিশ্বাস ত্যাগ করতে পারি। এই আশীর্বাদ গ্রহণ করে আমি আমার বক্তব্য এখানে শেষ করছি। প্রবেশ নহীন হো সকতা।
चुके हैं, अरे जन्म का ऐसे ऐसे महान पुरुषों का चरणार्थ करने का हमें आज सौभाग्य प्राप्त हुआ। भगवान ने हमें अपनी ओर आकर्षित किया, इस तरह से उन्होंने अपने गुरु जी के चरणों में पुष्पांजलि समर्पण की। अभी हमारे मत में परम पहलवान श्रीमान भक्ति विदान श्री प्यारे महाराज जी वे अनुभवी है और बचपन से ही उनको देखा है और मंदिर से जुड़े भी हैं। श्री गौरी वेदांत समिति और चैतन्य दास शर्मा शास्त्र जोड़ी आसन दोनों में हमारा बहुत समुद्र घनिष्ठता रही है और हमारा से कितने वर्षों का गौर में रह कर आखिर और सेवा किए हैं उनको जानते हैं और विशेष रूप से उनसे सेवा लाभ किए हैं। तो आज भी आप हम सब के सामने गुरु प्रकाश करें আপনি বললেন
দেখে যতক্ষণ করে আনতে যতক্ষণ করে আসো। এবার আপনি এবার করুন পরমাণ বলেন যে দেখো মহারাজের কত সুন্দর একটা বিজ্ঞান এর মধ্যে আছে। এই জন্যে প্রভুপাদের এক একজন এক এক বৈশিষ্ট্য নিয়ে এই জগতে এসে শ্রী চৈতন্য মহাপ্রভু বা গুরুদেবের মনোবিষ্ট পূরণ করতেন। বলছেন যে ওইটি কিছু দেখবো না, চোখে ঢাকা দিয়ে সবচেয়ে বেশি দুষ্ট হচ্ছে চোখ। একটা বস্তা বড় হয়েছে আর একটা ছোট, একটু সিদ্ধান্ত
स्वयं का जो प्रचार किया ही है, लेकिन उन्होंने एक एक अपना परिकरों को द्वारा एक एक अपना अभिषेक उन्होंने पूर्ण किया है। जैसे श्री चैतन्य अभिष्टम स्थापित एक भूतले स्वयं रूप ददाति सुपदानंद, किसको द्वारा महाप्रभु रस भी स्थापना करते हैं, किसको द्वारा वो सिद्धांत का स्थापन करते हैं, किसी को द्वारा उन्होंने वैराग्य का स्थापन करते हैं, किसी को द्वारा उन्होंने सिद्धांत, उन्होंने एक एक भक्तों को द्वारा महाप्रभु अपना अभिष्ट उन्होंने प्रण किया। कहते उसी तरह से लोग प्रभुपाद भी वो एक एक शिष्यों के अंदर में प्रभुपाद ने एक एक शक्ति देखने को उन्हें एक एक अभिषेक में प्रण किया है। इसलिए कहते श्रील प्रभुपाद मेरे गुरुदेव को द्वारा प्रण किया गया है। श्रील प्रभुपाद मेरे गुरुदेव का मैं टाइटल उन्होंने दिया है विद्यावागी, मतलब बागीश मतलब बाघ की जो ईसा मतलब सरस्वती है, ये विद्या है, ये सरस्वती सदेश है। इसलिए प्रभुपाद जिसका अंदर में जो जो गुण देखते थे वो गुण के अनुरूप प्रभुपाद टाइटल देते थे। इसलिए मानव मेरे गुरुदेव के अंदर में प्रभुपाद महाप्रभु जैसे जीव गोस्वामी के द्वारा उन्होंने सिद्धांत को स्थापित किया है। उसी कारण से लोग प्रभुपाद मेरे गुरु जी को द्वारा उन्होंने उनका नाम भी उन्होंने दिया सिद्ध स्वरूप और उनका टाइटल दिया है विद्या वारिस, उन्होंने टाइटल प्रभुपाद ने दिया है। इसलिए उनका संन्यास का नाम भी भक्ति स्वरूप सिद्धांति, उसी बात संन्यास का नाम उनको ये सिद्धांत नाम है। इसलिए उन्होंने अलग अलग उसी तरह हमारे गुरुदेव श्री जीव गोस्वामी जैसे हमारा संप्रदाय का वो कौन है कभी सिद्धांत का आचार्य है, जिससे ये कहते हैं जीव गोस्वामी कवि पर सिद्धांत सलीले खुचाएले तरका अलग चित्त जाएगे। तो प्रार्थना करें आप बंगला नहीं समझते हैं तो देखो, इसलिए उन्होंने बोले जैसे जब तक कोई सिद्धांत होगा और कृष्णदास देवराज गोस्वामी कहते हैं सिद्धांत बलिया चित्ते नाकर अलग चार है के कृष्ण लागे सुधरमा, सिद्धांत कोई तत्व दर्शन है इसलिए उसमें अलगता मत करो, क्योंकि जब तक हम भक्ति जगत का हम सिद्धांत को नहीं समझेंगे तब तक भक्ति में प्रवेश नहीं कर सकते। इसलिए हमारे गुरु जी सुलभानंद महाराज जी कहा करते थे ये संप्रदाय का जो विचार है जो जितने रूप में ये संप्रदाय का विचार को अच्छे तरह से जानते हैं उसका भजन भी इतना पक्का है। अगर संप्रदाय का विचार विचार क्या तिलक कट धारण कर लिया गुरु से माला ले लिया नहीं इसको तरह नहीं चलेगा। इसलिए कहते हैं ये बिंदु किरण कणा ये तीन ये वैष्णव पढ़ा, बिंदु किरण कणा ये तीन ये वैष्णव पढ़ा। इसमें कहते हैं जो भक्ति स्थान रहता सिंधु बिंदु भुजल त्रिमणि किरण कणा भागवत अमृत कणा कहते ये तीन लेकर वैष्णव पढ़ा मेरे गुरुदेव भी। इसका मतलब है जब तक ये तीन ग्रंथों को कोई अध्ययन नहीं करते तब तक तो तिलक कंठ धारण करने से वैष्णव नहीं बन जाते, जब तक हम सिद्धांत को नहीं समझते। इसलिए मेरे गुरुदेव ने ये तीन ग्रंथों को प्रकाशित किया है और इसी ग्रंथ को हमारे भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज परवर्ती समय पर हमारे गुरु जी का ग्रंथ से उन्होंने हिंदी में फिर उसको अंग्रेजी में फिर ट्रांसलेट की गई। सर्वप्रथम इस तरह से ग्रंथ लिखे से विश्वनाथ शेखर ठाकुर प्रकाशित अपने गुरुदेव ने किया, इसलिए इनका नाम सिद्धांत नाम रखते हैं। इसलिए हमारे गुरुदेव हमारे गुरुदेव तीन वृद्धांत है, एक साधारण वृद्धांत है और एक वृहद वृद्धांत है और तीसरा जीवंत वृद्धांत है। ताकि तीन वृद्धांत का काम है गुरुदेव किया कहते एक वृद्धांत है जो बजाते हैं इसका आवाज थोड़ी दूर तो इसका आवाज जाती है, लेकिन एक वृहद वृद्धांत है कहते वृहद वृद्धांत को बताया ताकि ग्रंथों को ये वृहद वृद्धांत बताया। इसलिए और जो तीसरा जो वृद्धांत है कहते जीवंत वृद्धांत है, कहते जीवंत वृद्धांत कौन है कहते जीवंत वृद्धांत के सन्यासी, ये सन्यासी लोग
সর্বদি ভগবত বাণী প্রচার করতে কঠিন জীবন সভ্যতা কে তখন মেরে গুরুদেব এই যে তিন মৃদক কাজ করতে খেলা গিয়া सिद्धांत रूपी समुद्र में कोई गोता नहीं लगाए श्री भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं तब तक हमारे हृदय में तरह तरह जो शंका है अलग अलग संबंध विषय पर वो शंका जब तक दूर नहीं होता है आपका भजन भी दूर नहीं होगा। कोई दूसरा व्यक्ति आकर के वृंदा जी का बोल दिया भाग जाता है, कोई बाबा जी आकर के वृंदा जी का बोल दिया सिद्ध स्वरूप हमारा नहीं हमारी परंपरा नहीं वृंदा जी का बोला बाबा जी दल में भाग गए नहीं तो दूसरे तरफ में भाग गए। इसलिए सिद्धांत को पर होना चाहिए। इसलिए मेरे गुरुदेव सर्वप्रथम उन्होंने ये तीन वेदांत सूत्रों को निकाले। इसलिए जो वेदांत सूत्रों को निकाले कहते श्रील भक्ति श्री स्रौपदी महाराज प्रभुपाद का समय पर जो बहुत बड़े पंडित थे भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद उनको कभी कहा था देखो हर संप्रदाय का ये वेदांत सूत्रों को ऊपर भाष्य होनी चाहिए। इसलिए चार ही संप्रदाय में कभी चार वेदांत सूत्रों को ऊपर भाष्य है जैसे रामानुज कहते श्री भाष्य है और श्री विष्णु स्वामी संप्रदाय में कहते पारिजात भाष्य है और श्री नेपाल संप्रदाय में विष्णु स्वामी संप्रदाय में सर्वज्ञ सूक्ति और कहते हमारा संप्रदाय में अभी कोई भाष्य नहीं। इसलिए यहाँ तक भी वेदांत सूत्र को बढ़ में श्री शंकराचार्य भाष्य है क्योंकि जब तक इस संप्रदाय में ये वेदांत सूत्र को भाष्य नहीं हो तब उसका संप्रदाय को संप्रदाय माना ही नहीं जाता दूसरे। इसलिए उसका नाम क्या कहते वेदांत है तो उसका प्रभुपाद कहते हैं कि जो वेदांत है अगर इसको सिद्धांत तत्व दर्शन को बढ़ने अगर इसको समझना है तो दूसरे ग्रंथ नहीं पढ़कर वेदांत पढ़ क्योंकि वहां पर सूत्र को अंदर में जैसे अभागो ब्रह्म जिज्ञासा जन्मा दर्शन अनावृत शब्द इसको अंदर में सारी वेद वेदांत उपनिषद तक संपूर्ण भागवत उसका अंदर में। इसलिए भागवत का प्रारंभ होता है वो प्रारंभ ही जन्मा दर्शन जतम जैसे प्रारंभ यही से होता है वेदांत सूत्र से। इसलिए कहते जब तक कोई वेदांत नहीं पढ़ते हैं जब अपना संप्रदाय का विचार को नहीं जानते इसलिए कहते वेदांत पढ़नी चाहिए उससे स्वागत है सारे सिद्धांत है क्योंकि उपनिषद का वेद का उपनिषद का ये सारे वेदांत है। इसलिए हमारे श्रीमद् भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज इसलिए ये समिति का नाम भी क्या रखते हैं कोई गौड़ीय वेदांत समिति रखा जितने सन्यासी का नाम क्या रखते हैं सब वेदांत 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 रखते हैं क्योंकि भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज जो भी बहुत बड़े दार्शनिक थे तत्वदर्शी थे इसलिए उनका नाम ही भक्ति प्रज्ञान उनका नाम ही शब्द ही जैसे भक्ति प्रज्ञान शब्द उनका ही। इसलिए प्रभुपाद कभी उनको बाद में इच्छा प्रकाश किया था अपना संप्रदाय के अनुरूप हमारा पास में कोई भाष्य होनी चाहिए। इसलिए जिसको हमारे पिता प्रभु जिसको प्रकट किया क्योंकि हर संप्रदाय में ये वेदांत सूत्र को अगर भाष्य और उसको वेदांत सूत्र में उसी संप्रदाय का जो सिद्धांत है जो तत्व दर्शन है तो उसी वेदांत सूत्र को हम प्रकाशित करते अपना संप्रदाय का जो तत्व विचार सिद्धांत है। अभी उन लोगों ने दिखाया कहां तक किसने शांत रस दिखाया किसने दास्य रस यहाँ तक केवल सख्य रस तक ही वेदांत सूत्र में दिखाया क्योंकि उनका संप्रदाय भूमिका की भावना है। लेकिन हमारा संप्रदाय श्रीमद महाप्रभु जगत में जो चीज देने के लिए आए थे वो अनंत चरित चिराग करुणया गलो समर भाई उन्नत उज्जवल रसा सबक। इसलिए महाप्रभु देने के लिए आए तो ब्रज प्रेम थे ब्रज प्रेम थी उसमें गोपी प्रेम था उसमें भी मजे ही भाव देने के लिए आए थे जिसको तत्त भावात्मिका कहते हैं जिसको भावोल्लास रस कहते हैं। अभी ये चीज को महाप्रभु देने के लिए आए थे
तब उसी के अनुरूप ये वेदांत सूत्र में भी अपना संप्रदाय का सिद्धांत इस मंत्र में दिखाना चाहिए। कहां पर ये सूत्र है उसको बाद में, इसलिए गोविंद देव ने हमारे हृदय पिता भूषण प्रभु के हृदय में वो सब चीज को हमें स्फूर्ति कराया, स्फूर्ति करा के स्वयं युक्त हमारे गोविंद देव कौन है कहते हमारे अभिदय, अभिदय का स्वयं अभिदय का देवता है, साधन का देवता है, इसलिए उन्होंने उनका हृदय में स्फूर्ति कराया, इसलिए उनका नाम उन्हें रखा गोविंद भाष्य, क्योंकि गोविंद देव ने स्फूर्ति कराया। लेकिन अभी स्फूर्ति कराया लेकिन उसको ऊपर भी हमारे गुरुदेव जी ने आगे उसको भाष्य करके उन्होंने स्वीकार रस के हम उपासक है उन्होंने ये चीज को दिखाया। जैसे प्रथम जो सूत्र है, प्रथम जो सूत्र ये है जन्मादस्य जतः, ये भागवत का प्रथम शुरुआत यही शुरू होता है, श्लोक का प्रथम ये शुरुआत यही पर होता है मंगलाचरण में, इसलिए जन्मादस्य जतः देखो इस बात में कैसे स्वीकार करते हैं, कहते जन्मादस्य जतः जतः आद्य रस में जन्म, बोले जिससे आदि रस मतलब श्रृंगार रस की जिससे प्रकट होता है उत्पत्ति होता है, तो इस रूप में को श्रृंगार रस की उत्पत्ति होता है, बोले अन्याद जितर रस तद अन्वय और इतर रूप में, अन्य मतलब कृष्ण जब अनुकूल नायक बनते हैं और राधा रानी जब स्वाति भक्ति का राधा रानी जब स्वाति भक्ति का कृष्ण जब अनुकूल नायक है तो तभी ये श्रृंगार रस के सर्वन होता है। इसका मतलब क्या है अनुकूल नायक मतलब होता है जहाँ पर श्री श्याम सुंदर संपूर्ण रूप में श्री राधा रानी के अनुकूल हो जाते हैं, स्वाधीन भक्ति का मतलब जहाँ पर प्रियतम श्री कृष्ण संपूर्ण रूप में राधा रानी की अधिकता को स्वीकार करें संपूर्ण रूप में, उसी समय कृष्ण अनुकूल नायक राधा रानी स्वाधीन भक्ति का है, उसी समय रस की परिपूर्णता कभी प्रकट होता है, इसलिए इसलिए हमारे गुरुदेव ने अब हमारे श्री धीर लज्ज नायक है, उस समय कृष्ण धीर लज्ज नायक उस समय कृष्ण है, प्राय प्रेम प्रेयसी वसा रूप गोस्वामी कहते हैं यहाँ पर संपूर्ण रूप में कृष्ण राधा रानी की संपूर्ण अधीनता को स्वीकार करते, इसलिए हमारे गुरुदेव ये वेदांत सूत्र भाष्य में रचना की और उसी में उन्होंने इस श्रृंगार रस को उन्होंने स्थापन करके दिखाते हैं। ये वेदांत सूत्र साधारण लोगों का धारणा है, अरे ये वेदांत तो माया आती है अक्सर करके उसका अपने जो भाष्य शंकर भाष्य सारा दुनिया शंकर भाष्य को पढ़ते हैं, सबके सब शंकर भाष्य को पढ़ते हैं, इसलिए कहते हैं वेदांत मायावादी का ग्रंथ है, इसलिए हमारे भक्ति प्रज्ञा केशव गोस्वामी महाराज जो गौर वेदांत समिति सारे संन्यास के नाम वेदांत का विद्या से नाम पर किया है, वेदांत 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 में तो ये तो भक्ति से विरोधी लेकिन भक्ति प्रज्ञा का नाम है, उन्होंने विशेष वैशिष्ट दिखा कर गए कहते वेदांत मतलब वेद का अंतर है, वेद का सार है भागवत है, क्योंकि निगम कम कर रहे और भागवत का सार है वो भी प्रेम है, इसलिए ये गौरी वेदांत समिति के वेदांत मतलब जो उन्नत उज्जवल रस की जो उपास है वो वेदांत है, इसलिए महाप्रभु जी की वो जगत में देने के लिए आए थे, इसलिए मेरे गुरुदेव जैसे प्रभुपाद का ये अभिष्ट था उन्होंने ये अभिष्ट को उन्होंने ये वेदांत सूत्र द्वारा उन्होंने स्थापन किया है। अभी इस चीज को हमारे महाराज जो भक्त नारायण गोस्वामी महाराज अभी कोशिश कर रहे थे बदल दीजिए है तीर्थ महाराज को उन्होंने और ट्रांसलेशन कर रहे थे, उनको बहुत ही बड़ी इच्छा थी कि वेदांत सूत्र को हम निकाले, इसी ये ग्रंथ चल रहा था उसको थोड़ी बहुत उन्होंने निकाले लेकिन प्रकाश से नहीं हुआ है महाराज की मन बड़ी से, इसलिए ग्रंथ में और हमारे गुरुदेव ने उपनिषद ये उपनिषद का सार ये वेदांत सूत्र है, इसलिए उपनिषद मतलब उपर मतलब निकट, निषद मतलब जो भगवान का निकट में वास करे वह भगवान को वास में जो ले जाए, इसलिए हमारे गुरुदेव ये ज्ञान उपनिषद कंठ केना तैतरीय ऐतरीय पांडुक्य मुंडिक और गोपाल कालमणि परिषद जिसमें विशेष करके गोपाल कृष्ण है और श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती का हिंदी में अंग्रेज में हुआ तो संपूर्ण मेरे गुरु जी की ग्रंथ से ही
हमारे महाराज के वहीं से पूरा जन्म लिया है, लेकिन नाथ ने लिया बगला से मैंने ये दिव्य जन्म लिया है। उसके बाद में हमारे पुत्र बने किरण कणा बिंदु किरण कणा ये ग्रंथ को हमारे पुत्र ने निकाल लिया। और हमारे पुत्र ने उद्धव संदेश यानी उद्धव उद्धव संवाद यदि उद्धव संदेश और एक उद्धव संवाद है, इसलिए हमारे गुरुदेव ने उद्धव संवाद ग्रंथ को मैंने उद्धव संवाद को मैंने निकाले। और हमारे गुरुदेव ने महाजनगीत संग्रह ये दो ग्रंथ महाजनगीत संग्रह रूप में अभी जितने आप लोग हिंदी में आपको जो हमारे गौरव नीति उसमें जितना अष्टक जो अनुवाद है तो मेरे गुरुदेव सर्वप्रथम को ग्रंथ किया है। और उसी ग्रंथ से ही हमारे महाराज जी ने ये ग्रंथों को जो गौरव नीति से मिला है उसमें पहले हमारे गुरुदेव का क्या हुआ सारे अष्टक का अनुवाद के साथ में मेरे गुरुदेव उसने सर्वप्रथम निकाले और उसी से फिर हमारे महाराज जी ने वो ग्रंथ से लिया। इसलिए जो ग्रंथ रत्न रूप में हमारे गुरुदेव जितने सैद्धांतिक जो जीव गोस्वामी द्वारा महाप्रभु जो अपना अभिष्ट स्थापित किया है हमारे गुरुदेव ने सर्वप्रथम ये ग्रंथ रत्न को अपने प्रकाश से लिया।